पहले दिन मुझे लगा मैं स्ट्रांग हूं, फिर सामने आया बाकी। 1 सेकंड भी नहीं लगा और मैं जमीन पे था। उसने हाथ नहीं पकड़ा, सिर्फ देखा, जैसे कह रहा हो उठ। फिर शुरू हुई असली ट्रेनिंग। पंच पे पंच, लिमिट के बाहर पुश करता गया। और जब बॉडी गिव अप करने लगी तो उसने मुझे आइस बाथ में डाल दिया। ठंड सिर्फ बॉडी को नहीं, दिमाग को भी तोड़ रही थी। पर वहीं पे समझ आया कंट्रोल क्या होता है। अब हर दिन फाइट है, पर अब मैं गिरता नहीं, वापस उठता हूं। क्योंकि जब तेरा ट्रेनर बाकी हो तो तू सिर्फ ट्रेन नहीं करता, तू इवॉल्व होता।